सो हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूं कि आप सब बढ़िया होंगे। सो आज का जो ब्लॉग होने वाला है वो काफ़ी खास होने वाला है। इसमें हम आपको काफ़ी शानदार चीज़ें बताएंगे, जैसे कि हम पेड़ की कटिंग कैसे करते हैं, कैसे पेड़ को गिराते हैं। तो वीडियो के एंड तक बने रहना। और तो चलिए करते हैं वीडियो को शुरू।